हेलो प्यारे बच्चों, आप सबको मेरा बहुत सारा आशीर्वाद और बहुत सारा प्यार। आज बाल दिवस के अवसर पर आप सबको विशाल श्रीवास्तव की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। बच्चों, आप सब अपना बचपन जी रहे हैं और मैंने अपना बचपन बहुत अच्छे से बिताया है, तो आइए मिलकर कुछ बचपन की बातों को साझा करते हैं। मैंने एक कविता लिखी थी, उसकी कुछ पंक्तियां आपसे साझा कर रहा हूं। मुझे आशा है कि आपको अपना बचपन और अच्छे से समझ में आएगा और कुछ वो चीजें समझ में आएंगी जो हमने अपने बचपन में जी और आप शायद मिस कर रहे हो। कविता का शीर्षक है सादे पन्ने सा बचपन। बच्चों, आप जब पैदा हुए या आप जब तक बच्चे हैं तो हमारा जीवन, आपका बचपन सादे पन्ने सा है। कोई भी इसको किसी भी तरह का रंग रंग सकता है, कोई भी इसको किसी भी सांचे में ढाल सकता है। तो मेरा ये मानना है कि हमारा बचपन सादे पन्ने सा है। और कविता की शुरुआत करते हैं, नई उमंगों में रंगने को सादे पन्ने सा बचपन, नई उमंगों में रंगने को सादे पन्ने सा बचपन, और रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन। बच्चों, आप सब जब तक बच्चे हो आपके अंदर कोई कड़वाहट नहीं है, किसी के प्रति कोई मैल नहीं है, इसलिए आपका रेशा रेशा मधुर और मीठा है। तो रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन। मुझे अपने बचपन की कुछ बातें याद आती हैं, आपसे शेयर करता हूं। कटी पतंगों के पीछे बेबाक दौड़ता सा बचपन, कटी पतंगों के पीछे बेबाक दौड़ता सा बचपन, और रोते हंसते माँ का आंचल खींच ओढ़ता सा बचपन, रोते हंसते माँ का आंचल खींच ओढ़ता सा बचपन, नाक बहाते पैंट उठाते लप्पू झन्ने सा बचपन, नाक बहाते पैंट उठाते लप्पू झन्ने सा बचपन, नई उमंगों में रंगने को सादे पन्ने सा बचपन, रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन। बच्चों, जब हम बच्चे होते हैं हमें कोई भी नया खिलौना मिलता है, नए कपड़े मिलते हैं, हमारा मन बहुत प्रसन्न हो जाता है। हमारे लिए वही हमारी जागीर है, वही हमारी विरासत है, वही हमारी संपत्ति हो जाती है। तो उस पर कुछ पंक्तियां हैं, नए खिलौनों और नए कपड़ों से खुश होता सा बचपन, नए खिलौनों और नए कपड़ों से खुश होता सा बचपन, एक पल गुस्साता और फिर नए पल मुस्काता बचपन, इधर उधर मंडराता रहता निरा निठल्ले सा बचपन, इधर उधर मंडराता रहता निरा निठल्ले सा बचपन, नई उमंगों में रंगने को सादे पन्ने सा बचपन, रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन, रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन। बच्चों, मुझे तो याद है कि बचपन में जब माँ उठाती थी या माँ मुझे खाना खिलाती थी तो मैं माँ को बहुत सताता था। आप भी बहुत सताते होंगे। मेरी दो बेटियां हैं, वो भी बहुत सताती हैं अपनी माँ को। कुछ भी खाना उनको खिलाते हैं तो उनको कभी कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती, कभी कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती है। माँ को इतना सताती हैं कि उस पर मुझे कुछ पंक्तियाँ लिखनी पड़ गई। तो आप सुनिए, माँ को हर खाने के पहले सदा सताता सा बचपन, माँ को हर खाने के पहले सदा सताता सा बचपन, मान मनोबल पर भी देखो मुंह बिचकाता सा बचपन। माँ मनाती है और मैं मुंह बिचकाता जाता हूँ कि बेटे ये खा ले, बेटी ये खा ले, मैं मुंह बिचकाता जाता हूँ। मान मनोबल पर भी देखो मुंह बिचकाता सा बचपन, तो पिता डांटता तो दिखता माँ के दुम छल्ले सा बचपन, पिता डांटता तो दिखता माँ के दुम छल्ले सा बचपन, नई उमंगों में रंगने को सादे पन्ने सा बचपन, रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन। सुबह, अब एक नई चीज जो हम सभी अनुभव करते हैं, वो कुछ नई पंक्तियां, कुछ अच्छी पंक्तियां आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। सुबह उठाने पर खुद को बीमार बताता सा बचपन, सुबह उठाने पर खुद को बीमार बताता सा बचपन, असली बात समझ जाने पर प्यार जताता सा बचपन। जब माँ असली बात समझ जाती थी या जब पिताजी उठाते थे असली बात समझ जाते थे कि ये झूठ पूंछ का बीमारी का बहाना कर रहा है, तो असली बात समझ जाने पर प्यार जताता सा बचपन। और दोस्तों, एक बहुत अच्छी बात मैं कहने यहाँ पे एक लाइन में कहने जा रहा हूँ, आप समझिएगा इसके मर्म को, इस बात को समझिएगा।
सबके दुख को ढांप छांव बन माँ के पल्ले सा बचपन। सबके दुख को ढांप छांव बन माँ के पल्ले सा बचपन। मैं ये फील करता हूं कि जब भी मैं बहुत दुखी होता हूं तो मेरे बच्चे जब मेरे पास आते हैं और मुझे प्यार से गले लगा लेते हैं तो मेरे सारे दुख कहीं दूर हो जाते हैं। तो माँ के आंचल में भी वही अपनापन वही प्यार है कि उस पे जाने पर सारे दुख कहीं ना कहीं दूर हो जाते हैं। उसी तरह बच्चों का बचपन भी ऐसा ही होता है, निश्चल होता है, बच्चों के पास आने पर सारे दुख दूर हो जाते हैं। तो सबके दुख को ढांप छांव बन माँ के पल्ले सा बचपन, नई उमंगों में रंगने को सादे पन्ने सा बचपन, और रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन। बच्चों, हमने कुछ बचपन की पंक्तियां साझा की, अपने बचपन की बातें साझा की, पर मैं आपसे कुछ आग्रह करना चाहूंगा, कुछ रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप कैसे बनो बड़े बनके, आप क्या चीज अपनाओ क्या चीज नहीं अपनाओ, अपने इस बचपन के सादे पन्ने को कैसे रंगो। तो बच्चों, तुम अपने बचपन पर झूठ के दाग लगाना, जो आपका ये सफेद पन्ना है बचपन का उस पर, बच्चों तुम अपने बचपन पर झूठ के दाग लगाना ना, प्रेम में रंगना अपना जीवन नफरत तुम फैलाना ना, प्रेम में रंगना अपना जीवन नफरत तुम फैलाना ना, अहंकार में जलने मत दो सोने जैसा ये बचपन, अहंकार में जलने मत दो सोने जैसा ये बचपन, नई उमंगों में रंगने दो सादे पन्ने सा बचपन, नई उमंगों में रंगने दो सादे पन्ने सा बचपन, रेशा रेशा भरी चाशनी मीठे गन्ने सा बचपन, नई उमंगों में रंगने दो सादे पन्ने सा बचपन। आप सभी को फिर से बाल दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप जीवन में सदैव सदमार्ग पर आगे बढ़ें, ऐसी मेरी कामना है। धन्यवाद। आपका दोस्त, आपकी तरह ही छोटा सा बच्चा, विशाल श्रीवास्तव।